अब वही रात के 2 बजे था। ये बात ये रात 12 बजे का जब हम सोवत रहे तो हमारे केहू दरवाजा खटखटाई और अचानक से हमारा हाथ पैर सुन पड़ी और दिल धक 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 करे लगा और भूत प्रेत की जितनी कहानी रही ना सब मेरे दिमाग में फटाफट आवे लगा। आधा एक घंटा के बाद जब हम हिम्मत करके उठे तब पता चला कि वो बिल्ली रही जो बाहर से दरवाजा खटखटावत रही। फिर हमें नींद नहीं आती रही तो हम किताब उठा ले कहा कि नींद के और किताब से बहुत गहरा रिश्ता बा। फिर सुबह हो गया और सुबह के सूरज देखते मान तो जान में जान आई है कि हम भैया भूत प्रेत का सुबह हो गया तो सुबह के काम भी शुरू हो गया। भाई गाजर वाली प्रक्रिया में हमका सबसे अच्छी प्रक्रिया सिर्फ खाए वाली लागत है। काज की कसे और बनवे वाली प्रक्रिया में तो 2 दिन वैसे नहीं निकल जाता है। बाकी जैसे हमारे साथ आज रात में भाग के और के साथ भागो तो हमका कमेंट में बताओ।